ये है एक्सरसाइज 4.4 क्वेश्चन नंबर 1 का सेकंड पार्ट। तो इसको भी हमने दिखाना है कि नेचर ऑफ रूट्स क्या है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का नेचर ऑफ रूट्स क्या है। तो चलिए हम इसको नेचर ऑफ रूट्स देखते हैं क्या है। हियर a is equal to 3, b is equal to -4 अंडर रूट 3, b की जगह पर -4 अंडर रूट 3 है x का कोफिशिएंट, एंड c इज इक्वल टू 4। c का वैल्यू यहाँ पर 4 के बराबर है। तो b स्क्वायर -4ac इज इक्वल टू -4 अंडर रूट 3 का स्क्वायर, ये है b, -4 इंटू a इज इक्वल टू 3, c इज इक्वल टू 4। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। ये माइनस का भी स्क्वायर है, 4 का भी स्क्वायर, अंडर रूट 3 का भी स्क्वायर। मैं रखूँगा पहले, मैं आपको यहाँ पर 1 बाय 1 सिखाऊंगा। ये माइनस का भी स्क्वायर है, 4 का भी स्क्वायर और अंडर रूट 3 का भी स्क्वायर, तीनों का स्क्वायर है माइनस। अब इनको हम मल्टीप्लाई करते हैं, 4 इंटू 3 इंटू 4, ये बनता है 48। तो अब इसको हम सॉल्व करते हैं। माइनस का स्क्वायर मीनस माइनस को 2 बार मल्टीप्लाई, ये प्लस 4 का स्क्वायर, ये 16, अंडर रूट 3 का स्क्वायर रूट कैंसल, यहाँ बचा 3 माइनस 48। तो यहाँ पर इन दो को मल्टीप्लाई करते हैं, ये बनेगा 48 माइनस 48। तो यहाँ से जब हम इसको माइनस करेंगे, ये निकला 0। तो b स्क्वायर माइनस 4ac डिस्क्रिमिनेंट इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का 0 निकला। तो जब आपका डिस्क्रिमिनेंट 0 निकलेगा तो आपको याद है उस टाइम क्या लिखते हैं, क्या होता है। b स्क्वायर माइनस 4ac इज इक्वल टू 0। द क्वाड्रेटिक equation has 2 equal roots। तो इस टाइम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के 2 इक्वल रूट्स हैं, क्योंकि b स्क्वायर माइनस 4ac 0 के बराबर। तो अब हम इसको वो इक्वल रूट्स निकालते हैं। अब आपने फिर जाना इस क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन हमारा x में है, मैं x से लिखूंगा। वो 2 रूट्स माइनस b प्लस माइनस अंडर रूट b स्क्वायर माइनस 4ac 2a विच इज इक्वल टू माइनस b की जगह पर क्या है, -4 अंडर रूट 3, ये b है, प्लस माइनस अंडर रूट यहाँ पर 0 इंटू 2, a इज इक्वल टू 3 इक्वल टू लाइन माइनस इंटू माइनस प्लस, ये बनता है 4 अंडर रूट 3 प्लस माइनस 0, क्योंकि अंडर रूट 0 इज इक्वल टू 0, डिवाइड बाय 2 3 आर 6। तो फिर इसका हम करते हैं, ये बनेगा 4 अंडर रूट 3 प्लस 0 डिवाइड बाय 6 कामा 4 अंडर रूट 3 प्लस 0 डिवाइड बाय 6। तो यहाँ से जब हम इसको ऐड करेंगे, ये बनेगा 4 अंडर रूट 3 डिवाइड बाय 6, 4 अंडर रूट 3 डिवाइड बाय 6। इसका मतलब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के 2 इक्वल रूट्स हमने यहाँ पर निकाले। ये हैं 2 इक्वल रूट्स, 4 अंडर रूट 3, 4 अंडर 3। तो यहाँ पर अक्सर आप एग्ज़ाम में गलती करते हो, वो यहाँ पर आप याद रखिएगा। ये 4 अंडर रूट 3 आप ऐसे लिखते हो, 4 फिर ऐसे फिर 3, तो ये गलत है, इस तरह से नहीं लिखना है। ये 4 अंडर रूट 3, इसका मीनिंग कुछ और है, इसका मीनिंग कुछ और है। एग्ज़ाम में ये गलती आप अक्सर करते हैं बच्चे कि उनको लिखने में जल्दी में ऐसे लिखते हैं, तो ये गलत है, ये ठीक है। इसको 4 को इसको यहाँ इस पोर्शन में नहीं डालना है, इस रूट में नहीं डालना है, इस रूट से बाहर रखना है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 1 का सेकंड पार्ट जिसको हमने सॉल्व किया।